हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है ऑजवेंचर में। आज हम मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में एक बहुत ही खूबसूरत जगह पर आए हैं जिसका नाम है फेडरेशन ट्रेल। फ्रेंड्स, फेडरेशन ट्रेल सिर्फ एक वॉकिंग ट्रैक ही नहीं है बल्कि इसका एक छोटा सा हिस्ट्री भी है। यह ट्रेल ईयर 2001 में ऑस्ट्रेलिया के फेडरेशन के 100 साल पूरे होने की खुशी में बनाया गया था और इसी वजह से इसका नाम फेडरेशन ट्रेल रखा गया था। यह ट्रेल करीब 23 किलोमीटर लंबा है और यह ब्रुकलिन से लेकर वेरेबी तक जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य था लोगों को सेफ वॉकिंग और साइकिलिंग ट्रैक देना। अभी हम वॉकिंग के लिए निकले हैं। बहुत ही क्लीन रास्ता है, चारों तरफ बड़े बड़े पेड़ है, बर्ड की आवाज़ें आपको सुनाई देती है। इतने शांत रास्ते में बहुत ही फ्रेश हवा चल रही है। यहाँ पे इन्होंने इंफॉर्मेशन दी है फेडरेशन ट्रेल की, आप देख सकते हैं कितना लंबा रास्ता है। यहाँ पे पूरा हिस्ट्री दिया है और क्योंकि सारे लोग साइकिलिंग करके आते हैं, वॉकिंग करके आते हैं, तो इन्होंने यहाँ पे एक फ्रेश वाटर टैप भी लगाया हुआ है। और ये देखो नेचर, डिफरेंट टाइप के पेड़ लगे, छोटे छोटे पेड़ भी है, बुशेस भी है यहाँ पे। और ब्यूटीफुल ट्रैक है ये, देखो ये पेड़। हम वॉक करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ से साइकिलिंग के लिए भी रास्ता बनाया है, देखो एडवेंचरस रोड है वो। और यहाँ से एकदम इंटरेस्टिंग पार्ट शुरू होने जा रहा है। देखो यहाँ से ऐसे लग रहा है कि हम जैसे जंगल सफारी के लिए निकल रहे हैं। तो यहाँ से दो रास्ते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में अगर जाओ तो सीधा प्रिंसेस हाईवे पे निकलता है और ये हम लोग जा रहे हैं वेरेबी ज़ू की तरफ। ये जो रास्ता है एट द एंड ऑफ, यहाँ से हम लोग अगर सीधा जाते हैं तो वो वेरेबी ज़ू के पास निकलता है। ब्यूटीफुल व्यू है, फ्रेश एयर है और आज का वेदर भी बहुत अच्छा है वॉकिंग के लिए। ऐसा लग रहा है कि एक टनल से हम लोग जा रहे हैं। पूरा ग्रीनरी है आजू बाजू में। और ये अब देखो पहुंच गए हैं। यहाँ से एक रिवर जाती है, एक ब्रिज है ऊपर और नीचे से रिवर जा रही है। ब्यूटीफुल व्यू है यहाँ पे। सी द व्यू। ये देखो ये रिवर है और यहाँ पे ब्रिज है। ये अगर यहाँ से नीचे जाए तो नीचे का व्यू है ये। बहुत ही बढ़िया व्यू है यहाँ पे और यहाँ पे एकदम शांत लगता है। अगर आपको ट्रैकिंग अच्छा लगता है तो ये तो बहुत बढ़िया जगह। बहुत ही शांत जगह है ये पेड़ पता नहीं किसका है। रेड कलर के फ्रूट छोटे छोटे लगे हुए हैं, लेकिन मुझे तो नहीं पता। आपको पता है तो कमेंट्स में आप लिख सकते हैं। काफ़ी लंबा था, व्यू भी नाइस था और आज का वेदर भी अच्छा था। तो सारा एंजॉय करके हम लोग वापस अपने घर की तरफ जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आज हमने वेरेबी फेडरेशन ट्रेल को एक्सप्लोर किया है। उम्मीद है आपको यह जगह और यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें और ऐसे ही ऑस्ट्रेलिया की नई नई जगह देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।